तो हमने ओपन कर लिया है। इसको सेट करने से पहले दोस्तों स्वागत है आपका। आज के इस वीडियो में हमारे पास है यूनिकॉर्न BS6 और उसमें एक इंजन में से एक अजीब सा साउंड आ रहा है। तो पहले तो आपको दिखाते हैं, फिर इसको करते हैं सॉल्व। यहीं पे नजदीक लेके आपको यहीं पे दिखाते हैं किल स्विच को ऑन करके। तो जैसे ही हम स्टार्ट करते हैं तो आप देख सकते हो कितना अजीब सा साउंड आ रहा है इसमें से। पहले तो हमें यही लगेगा कि इसमें से इंजन जो है वो पूरा खराब हो चुका है, बट इसको पहले हम चेक कर लेते हैं, टैंक वैंक सब वगैरह ओपन कर लेते हैं, फिर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो यहीं पे हमने फ्यूल टैंक वगैरह सबको ओपन कर लिया है और अभी हेड कवर को ओपन करना है और ये साइड का जो कवर है उसको ओपन करना है। सबसे पहले तो हम चेक करते हैं टेपेट और टाइमिंग चेन का चेक करते हैं, क्योंकि सबसे पहले हमें वही चीज़ को चेक करना चाहिए, टेपेट और टाइमिंग चेन को। काफ़ी बार इसी तरह का प्रॉब्लम जो है वो टेपेट को लेके आता है, टाइमिंग चेन को लेकर आता है, खराब हो जाता है तब। तो यहीं पे हम इसका हेड कवर ओपन कर लेते हैं। 4 बोल्ट ऊपर की साइड 8 नंबर के आते हैं। यहीं पे बॉन्ड का यूज़ काफ़ी ज़्यादा पहले भी किसी ने ओपन करके रखा होगा। यहीं पे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बॉन्ड लगाया हुआ है यहीं पे। तो ये सब क्लीन करना पड़ेगा। और यहीं पे भी काफ़ी ज़्यादा ट्यूब लगाया है, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है इसका हेड कवर का जो होरिंग है वो नहीं मिलता है, तो मैकेनिक कोई भी इसी तरह ज़्यादा बॉन्ड लगा के फिटिंग कर देगा। तो इसी तरह ही हुआ होगा शायद। तो यहीं पे इसका जो कवर है इसको हम ओपन कर लेते हैं। अभी हमें सबसे पहले इसको टाइमिंग में लाना है। अब इसको टाइमिंग में लाने के लिए हमें यहीं पे जो एलिंग की 2 बोल्ट है साइड का उसको हमें ओपन कर लेना है। तो काफ़ी हमारे मैकेनिक भाइयों क्या करते हैं, यहीं से ये टाइमिंग में लाने की कोशिश करते हैं और ये वाला जो बोल्ट है वो ओपन हो जाता है। बट हमें यहीं पर सिंपल इसका दिया गया है जिसको हमें ओपन कर लेना है। तो यहीं पर ये दोनों जो ढक्कन है इसको ओपन कर लेना है और यहीं पर जो 19 नंबर का बोल्ट लगेगा तो इसको हमें फिक्स करके यहीं से इसको क्रैंक को टाइमिंग में लाना है। यहीं पे जैसे ही हम टाइमिंग में लाएंगे तो यहीं पे टी का निशान नज़र आएगा अंदर की साइड से। थोड़ा नज़दीक से दिखा देते हैं आपको। यहीं पे जो टी का निशान दिख रहा है वो टाइमिंग में है अभी, पिस्टन जो है वो। और ऊपर की साइड यहीं पे आपको दिखा देता हूँ, यहीं पे जो 2 निशान दे रखा है वो आमने सामने मिलना चाहिए। और डॉट जो है वो नीचे की साइड है। और अगर हमें ये वाला जो है इसको नहीं समझ में आ रहा है तो ऊपर की साइड से यहीं पे आपको दिखा देता हूँ। तो 19 नंबर का बोल्ट है, इसको हमें घुमाना है क्रैंक को और ऊपर की साइड देखना है। रोकर है वो हिलना नहीं चाहिए, जब भी यहीं पे ये निशान मिलना चाहिए और ऊपर की साइड रोकर हिलना नहीं चाहिए। तो यहीं पे आप देख सकते हो अभी रोकर जो है वो ज़रा सा भी हिल नहीं रहा है। और ऊपर की साइड जो सामने का दोनों साइड का जो निशान है वो मिल गया है। काफ़ी बार क्या होता है ये जो वाला डॉट यहीं पे नज़र आ रहा है वो ऊपर की साइड रहता है और इसको हम मिला लेते हैं। बट ऐसी सिचुएशन में भी टाइमिंग हमारा रॉन्ग होगा तो तब भी टेपेट वगैरह सेटिंग नहीं हो पाएंगे। तो इसका हमें ख्याल रखना है। फिर यहीं पे हमने टाइमिंग में ला के रखा है और ऊपर की साइड से टेपेट को चेक कराते हैं आपको। तो यहीं पे आप देख सकते हो ये वाला जो एग्जॉस्ट वाला टेपेट है वो पूरा इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गैप बना हुआ है। और यहीं पे जो इंग्लैंड वाला जो वाल्व है टेपेट है उसमें वो की सही है, बट ये जो एग्जॉस्ट वाला रोकर है उसमें बहुत ही स्पेस है बीच में। तो यहीं पे काफ़ी ज़्यादा टेपेट जो है वो लूज़ हो रखा है। इसको सेट करने से पहले हमें ये समझ लेना है कि इतना ज़्यादा मात्रा में गैप क्यों आया, क्योंकि जब भी इंजन जो फिटिंग होता है तब इसको अच्छे से सेट करके प्रॉपर सेट करके इसको बिठाया जाता है। इसमें इतना ज़्यादा गैपिंग आ रहा है यानी कि कुछ ना कुछ चीज़ जो है वो ख़राब हुआ है इसमें। तो यहीं पे हम आपको हिला के चेक कराते हैं। ये वाला जो रोकर है वो पूरा हिल रहा है और यहीं पे ये वाला जो इंग्लैंड वाला है वो ज़रा सा भी हिल नहीं रहा है और उसका जो रोलर है वो भी सही है। अब थोड़ी देर आप यहीं पे नज़र रखना, यहीं पे मैं हिलाता हूँ। तो इसको जैसे ही हिलाता हूँ ये वाला रोकर का जो बेरिंग है वो नहीं हिल रहा है, बट कि ये जो रोकर है वही हिल रहा है, यानी कि ये जो रोकर है वो पूरी तरह ख़राब हो चुका है। यहीं पे आप देख सकते हो टाइमिंग चक्कर को हमने ओपन कर लिया है, 2 8 नंबर का बोल्ट। और यहीं पे ये वाला जो 2 बोल्ट है रोकर का, यहीं पे ये वाला और ये वाला, इसको हमें ओपन कर लेना है। बट यहीं पे पहले हमें ये वाला रोकर को निकालना है। तो हम ये वाला जो बोल्ट है छोटा वाला हमारे पास 8 का बॉक्स पाना है, इससे ओपन कर लेते हैं। यहीं पे इसी तरह कुछ हमें बोल्ट को ओपन कर लेना है। तो काफ़ी बार इसी तरह का जो साउंड आता है तो काफ़ी बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि क्या प्रॉब्लम होगा, इंजन फेल हो गया होगा ये वो।
तो कभी भी हमें इसी तरह का साउंड में ओपन करके चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। हल्का सा उस साइड से धक्का लगाना है। यहीं पे आप देख सकते हो इसका पिन जो है वो आराम से बाहर आ चुका है। और यहीं पे जैसे हम रोकर को बाहर निकालते हैं और आपको चेक कराते हैं तो पूरा ये वाला जो रोलर है वो पूरा तरह ख़राब हो चुका है। और इसकी वजह से ही जो टेपेट है उसमें क्लियरेंस इसका बढ़ गया था और उसकी वजह से इसमें जो है वो साउंड आ रहा था। तो यहीं पे हमारे पास होंडा का जेन्युइन रॉकर का सेट है। कुछ प्राइस वगैरह देख सकते हो, 730 रुपीज़ अराउंड है। और इसमें नट और इसका बोल्ट वगैरह साथ में आता है। इसी तरह कुछ हमें इसको लगाना रहता है। तो हमारी शॉप यहीं पे सूरत में है। अगर आप यहीं के रहने वाले हो और आपको किसी भी बाइक के रिलेटेड, बुलेट के रिलेटेड रिपेयरिंग करवाना है तो हमारी शॉप पे आ सकते हो। यहीं पे डिस्क्रिप्शन में आपको एड्रेस वगैरह दे रखा है। इंस्टाग्राम का लिंक और लोकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से जाके हमारा कांटेक्ट कर सकते हो। दोनों को हम चेंज ही कर देंगे क्योंकि अभी ये वाला जो ख़राब हुआ है, बाद में कभी वो वाला होगा तो इसमें साथ में दोनों साथ में ही आता है, तो इसको साथ में ही हम चेंज करेंगे। दोनों रोकर इसमें सेम ही आता है, यहीं पे आप देख सकते हो। तो आप कोई भी रोकर किसी भी साइड लगा सकते हो। यहीं पे ये वाला जो रोकर है इसको हमें सिंपल इसी तरह रख देना है। और फिर यहीं पे जो कट वाला पार्ट है उसको हमें बाहर की साइड रखते हुए ये जो पिन है इसको इंस्टॉल करना है इसी तरह कुछ। और इसका चूड़ी जो है वो ऊपर की साइड आना चाहिए, तभी यहीं पे ऊपर की साइड हम इसका जो बोल्ट है वो लगा पाएंगे। क्रैंक को अभी टाइमिंग में रख के यहीं पे आप देख सकते हो अभी टाइमिंग में है। और ऊपर की साइड भी यहीं पे। और टेपेट का सेटिंग वगैरह हमने कर दिया है प्रॉपरली इसका। और अभी हम इसको ये सारा जो बॉन्ड वगैरह चिपका हुआ है इसको प्रॉपर क्लीन करके यहीं पे इसका हेयर का ओरिंग हो वो लगा के इसको फटाफट करते हैं फिटिंग। तो फाइनली टैंक वगैरह सब फिटिंग कर दिया है यहाँ पे। और एक बार आपको इग्निशन ऑन करके इसका साउंड सुना देते हैं। तो जैसे कि आपने देखा इंजन में अभी किसी भी तरह का एक्स्ट्रा साउंड नहीं है। जो इंजन का प्रॉपर साउंड आना चाहिए वही आ रहा है, यानी कि ये जो रोकर है उसी का ही प्रॉब्लम था। और टेपेट भी हमने कंप्लीट इसको सेटिंग कर दिया है। तो काफ़ी बार क्या होता है इसका छोटा सा प्रॉब्लम रहता है बट हमें लगता है कि पूरा इंजन फेल हो गया है या तो फिर इंजन का साउंड है, इसी को लेकर देखते भी नहीं है और ऐसे ही बता देते हैं। तो ऐसे ही चीज़ को हमें चेक करना चाहिए प्रॉपरली, इसी में ही हमें सॉल्यूशन मिल जाता है। तो हमारी चैनल पे ऐसे ही बाइक और बुलेट के रिलेटेड रिपेयरिंग का वीडियोस आते रहते हैं। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शॉप हमारा सूरत में है। अगर आप यहीं के रहने वाले हो तो डिस्क्रिप्शन में आप इंस्टाग्राम को और शॉप का लोकेशन मिल जाएगा, वहीं से जाके हमारा कॉन्टेक्ट कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं एक नए मजेदार वीडियो के साथ। ओके दोस्तों, बाय बाय।